हाय दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज ये हमारे पास टेक्नो की F-C-P मॉडल है, जो कि आप सभी लोग देख सकते हैं 464 है। तो इसमें ये दिक्कत है कि हमारा चार्जिंग जैक टूट गया है। तो आज हम आप सभी लोगों को दिखाएंगे कि चार्जिंग जैक इस मॉडल में कैसे लगाएं। टेक्नो के F-C-P मॉडल है। तो चलिए इसको खोल लेते हैं। ये साइड से खुलेगा और आसानी से खोलना, नहीं फिंगर का पत्ता भी आपका फट सकता है। तो देख सकते हैं ये फ़ोन हमने खोल लिया है। तो हमारा ये फ़ोन पूरा नहीं खोलना है, जो कि इसमें चार्जिंग जैक नीचे साइड में ही होती है। तो ये हमारा पत्ता है। तो चलिए यहाँ के सारे पेज हम खोल लेते हैं। फोन तो देख सकते हैं ये हम सारे पेज खोल ले रहे हैं। तो इस तरीके से हम सारे पेज इस फ़ोन का खोल ले रहे हैं। तो देख सकते हैं ये हमारा खुल गया है, जो कि इस फ़ोन में न्यू पत्ता भी फ़ोन ओपन नहीं हुआ। तो ये पत्ता निकाल लेते हैं। उसके बाद ये नेटवर्क वायर है हमारा, और ये वाइब्रेशन है, तो इसका तार आपको कैया से हटा देना है। तो इस तरीके से हमने इसका तार हटा दिया है। तो ये पत्ता हमने निकाल लिया है। तो आप सभी लोग देख सकते हैं ये हमारा चार्जिंग जैक है, जो कि टूट चुका है। आप सभी लोग देख सकते हैं। तो चलिए इस जैक को हम निकाल ले रहे हैं। तो इस जैक को इस तरीके से रख लेना है और इसके ऊपर कुछ रख लेना है। तो ये हमारे पास है लाइटर, जो कि बहुत ही अच्छी तरीके से पिन उन लगता है। तो चलिए अब हम इसका जैक निकाल के आप लोगों को लगा के दिखाते हैं। तो इस तरीके से इसका पिन हमने निकाल लिया है। देख सकते हैं आप सभी लोग, टूट चुकी है। तो चलिए इसका ट्रैक सोल्ड कर लेते हैं। तो देख सकते हैं आप सभी लोग, ये हम सोल्ड कर लेते हैं। तो चलिए आप सभी लोग देख सकते हैं ये हमारा इस मॉडल का जैक है। तो चलिए इस जैक को हम आपको दिखा दे रहे हैं। तो सबसे पहले इसमें हमें पेस्ट लगाना है, और पेस्ट लगा के जैक को सोल्ड कर लेना है। तो देख सकते हैं ये हमारी पतली कैया है। तो पतली कैया से सोल्ड कर लेना है। तो यहाँ भी सोल्ड कर लेना है, जिससे हमारी पिन टूटेगी नहीं।
तो देख सकते हैं आप सभी लोग, ये जैक हमने सोल्ड कर दिया है। तो चलिए अब हम इस पत्ते में लगाते हैं। तो इस तरीके से आपको पत्ते पे जैक रख लेना है और इसी तरीके से बराबर रखने के बाद आपको ये हमारा आपको इस तरीके से लगाना है, देख सकते हैं। तो यहाँ आप ऐसे कैया लगाओगे तो तुरंत बार बार थोड़ी चेक हो 900 बचा सीधा तो देख सकते हैं इस तरीके से पत्ता रख के लगा देना है। उसके बाद इसे सोल्ड कर लेते हैं। तो इस तरफ से भी सोल्ड कर लेते हैं। बिना लगाए चलेगा जी। ढक्कन निकाल पूरा निकाल। तो देख सकते हैं इस तरीके से हमने इसको जैक लगा दिया है। अब ये पत्ते में पीछे पेस्ट लगा के सोल्ड करना है पतली कैया से। तो ये हमारा सोल्ड हो गया है। तो ये रबड़ हमने इस तरीके से लगा दिया है। तो चलिए इसे हम बांध दे रहे हैं। तो ये हमारा नेटवर्क वायर है जो कि हमें लगाना है और ये वाइब्रेशन का वायर जोड़ देना है। नंबर लगाओ। तो देख सकते हैं ये हमने लगा दिया है। ये हमारी डब्बी है। बहुत फ्रॉड हो रहा है। तो फिर चलिए लगा दे रहे हैं। पति के बाप के नाम पूछा तो बता दे तो ना जो नाम रहा है बताओ। सच चल चलती है लेकिन दूसरा दे देगा 100 वाला एक दी हो एक मौनो की लड़ाई थी और अगर दिक्कत हुए भाई बजट कम हुआ तो दूसरा दे देंगे। तो देख सकते हैं आप सभी लोग सारे पेच हमने कस दिए हैं। तो चलिए ये पैनल हम लगा दे रहे हैं। तो इस तरीके से ये पैनल हमने लगा दिया है। तो चलिए ये सिम ट्राली थी। तो चलिए अब हम आपको चार्जिंग लगा के दिखाते हैं कि हमारा फ़ोन चार्जिंग हो रहा कि नहीं हो रहा। तो देख सकते हैं आप सभी लोग हमारा फ़ोन बराबर चार्जिंग होने लगा है। 1% चार्जिंग भी है। तो आप सभी लोग देख सकते हैं कि हमने इस वीडियो में आप सभी लोगों को पत्ते में चार्जिंग जैक लगाना बताया है, जो कि चार्जिंग जैक ही नहीं बहुत अच्छी तरीके से। तो इसका मॉडल है टेक्नो KF-CP मॉडल है, 464 रैम है। तो अभी नया फ़ोन है। आप सभी लोगों को हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। देख सकते हैं आप सभी लोग चार्जिंग हो रहा। अब ऑन करके हम आपको दिखा दे रहे हैं। तो देख सकते हैं आप सभी लोग ये हमारा फ़ोन ऑन हो रहा है और ऑन ही होने वाला है। तो चलिए ऑन हो जाए तो हम आप सभी लोगों को चार्जिंग दिखा दे रहे हैं। तो देख सकते हैं अब हम इसमें चार्जिंग लगाते हैं। तो ये चार्जिंग हमने लगा दिया है। तो आप सभी लोग देख सकते हैं।
तो देख सकते हैं आप सभी लोग, ये हमारा यहाँ चार्जिंग बता रहा है, जो कि आप सभी लोग देख सकते हैं। तो आप सभी लोगों को हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।